अस्सलाम वालेकुम। क्या जैसा कि आप जानते हैं मैं पुरक के आपके लिए लेके आया itel A48। जी तो दोस्तों आज हम जो है itel A48 की जो है अनबॉक्सिंग करेंगे। इसकी जो है मार्केट पे जो है 12,300 यानी 12,300 जो है इसकी मार्केट प्राइस है। ये दोस्तों आज हम इस मोबाइल की अनबॉक्सिंग करने से पहले आपको बात बताएं, जो हमारे चैनल पे न्यू है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों देर नहीं करते, हम इस मोबाइल की करते हैं अनबॉक्सिंग। हमने रैप के ऊपर से डाल दिया है, हम बॉक्स को करते हैं ओपन। यहाँ हमें ये बॉक्स पर लिखा हुआ मिल जाता है। यहाँ सबसे पहले आइटल ने अपना ब्रांड का लोगो दिया हुआ है और साथ में हमें मिल जाता है 2 GB रैम और 32 GB रोम है इसकी। और यहाँ हमें मिल जाता है A48 इसका जो मॉडल है, और यहाँ मिल जाता है बिग व्यू बिग फैन। और यहाँ हम बॉक्स ओपन कर लेते हैं। दूसरा बॉक्स है जो यहाँ हमें मिल जाता है आइटल का ब्रांड, और यहाँ पीटीए प्रूफ मिल जाता है। यहाँ लिखा हुआ है आइटल फैमिली। और जो है इसके बॉक्स को है जो हम ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले हमें जो है इसका ये मिल जाता है सिलिकॉन कवर और इसकी कुछ पेपर्स और इसके जो है बैटरी इसने दी हुई है। इनमें बैटरी फिक्स हो रही है। और आगे चलें तो हमें आगे जाकर मिलती है ये आइटल का डिवाइस A48 डिवाइस को हम रख लेते हैं साइड पर। और इसकी जो है एक्सेसरी देख लेते हैं। एक्सेसरी में इन्होंने हमें क्या दिया हुआ है, इन्होंने हैंड फ्री दी हुई है। ये बहुत ही अच्छी बात है कि आइटल वाले अपने हर ब्रांड के साथ जो है हैंड फ्री लाजमी दे रहे हैं। हमने A23 प्रो की भी अनबॉक्सिंग की है। जिन्होंने वो अनबॉक्सिंग नहीं देखी वो मैं चैनल विजिट करें और उस वीडियो को भी देखें जाके। उसके साथ भी इन्होंने ये हैंड फ्री दी थी। वो जो है वो मॉडल जो है A23 प्रो उसकी भी मार्केट प्राइस बहुत ही कम है, लेकिन आइटल वालों ने मैंने पहले बताया कि ये बहुत ही अच्छी बात है कि उन्होंने उसके साथ भी हैंड फ्री दिया और इसके साथ भी हैंड फ्री दिया। मैंने आपको पहले बताया इसकी जो मार्केट प्राइस है 12,300 है। और इसके बॉक्स में देख लें हमें इसका चार्जर मिला है 1 एम्पेयर का, 1 एम्पेयर का इसका चार्जर है। और साथ में इन्होंने हमें इसकी डाटा केबल दी हुई है। A23 प्रो में भी इन्होंने हमें 1 एम्पेयर का चार्जर दिया था और यहाँ भी हमें इन्होंने 1 एम्पेयर का चार्जर दिया था। और ये जो है 2 GB रैम और 3 GB रोम में 32 GB रोम में हमें ये मोबाइल मिला है। इसके जो है बॉक्स से पीछे जो है लिखा हुआ वो पढ़ लेते हैं। इसका जो है वाटर ड्रॉप फुल स्क्रीन है, 3 GB रैम और 2 GB रोम, मैंने आपको पहले बताया। और जो है फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ और फेस अनलॉक के साथ इन्होंने जो है बॉक्स जो है इन्होंने लॉन्च किया है। एंड्रॉइड 10 गो एडिशन है, इसका वर्जन जो है 10 है। और जो इन्होंने दिया हुआ है ड्यूल रियर कैमरा दिया हुआ है और 4G सपोर्टेड दिया हुआ है। और जो इसकी जो बैटरी है वो है 3000 mAh की इसकी बैटरी है। बहुत ही कमाल की बैटरी है इनकी। जी तो दोस्तों हम जो है मोबाइल को हम मोबाइल के ऊपर से रैप उतार देते हैं, आपको मोबाइल की जो है लुक दिखा देते हैं कैसी है। हमें ये जो है मिला है लाइट पर्पल कलर में हमें ये मिला है, आप जैसा कि देख सकते हैं। जो इसका ये हम डिस्प्ले की बात करें ये हमें इसका पहले मिल जाता है, ये देखें 6.1 इसका जो है डिस्प्ले है, HD डिस्प्ले और वाटर ड्रॉप फुल स्क्रीन मैंने आपको पहले बताया। और यहाँ हमें वो लिखा मिल जाता है 3 GB रैम और 2 GB रोम के साथ। और फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक इन्होंने साथ में दिया हुआ है और 4G सपोर्टेड इन्होंने दी हुई है। ये दोस्तों हम ऊपर इसका रैप डाल लेते हैं। इसको आपकी इसको फर्स्ट लुक दिखा। जी तो गाइस आप इसके फर्स्ट लुक देख लें। ये 6.1 जो है इंच इसका जो डिस्प्ले है HD डिस्प्ले है। और यहाँ हमें पीछे एक इधर फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है और यहाँ 2 कैमरा सेट मिल जाते हैं, ड्यूल रियर कैमरा मिल जाता है। और साथ में इन्होंने एक फ्लैश लाइट दी हुई है, जैसा कि आप देख रहे हैं LED फ्लैश लाइट दी हुई है। और फिंगरप्रिंट सेंसर है और इसमें फेस अनलॉक है। हम इसमें बैटरी इंस्टॉल कर देते हैं, वो आपको हम आगे पूरा सेट करके दिखाएंगे। और यहाँ हमें इन्होंने एक जो है वो दिया हुआ है, इसकी जो चार्जिंग पिन है पोर्ट दी हुई है। और साथ में इन्होंने इसका जो है माइक दिया हुआ है। और यहाँ हमें इन्होंने हैंड फ्री की पिन दी हुई है, हम इसमें हैंड फ्री लगाकर। और यहाँ हमें ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है और वॉल्यूम प्लस माइनस का इन्होंने यहाँ बटन दिया हुआ है। हम इसको जो है और बाहर इसका जो है ये पीछे इसकी बैक खुलती है वो हम खोल लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों इसमें जो है बैटरी इंस्टॉल होगी, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये यहाँ सिम इनकी 2 पोर्ट है सिम की, यहाँ इसमें 2 सिम डलेगी, सिम 1 और सिम 2। और यहाँ इन्होंने हमें मेमोरी कार्ड जो इंस्टॉल करना है हमें वो भी इसकी जो पोर्ट दी है आप देख रहे हैं। और यहाँ हमें इन्होंने 2 सिम पोर्ट दी हुई है और यहाँ मैंने फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है। और यहाँ बैटरी इंस्टॉल होगी, जो बैटरी है इसकी जो है 3000 mAh की बैटरी है। हम इसकी जो बैटरी है निकाल लेते हैं और आपको इंस्टॉल करके ऑन करके दिखाते हैं। यहाँ हमें
इसकी जो बैटरी है इंस्टॉल हो जाती है। अब हम आपको आगे पूरा ऑन करके दिखाते हैं, चलिए जी। तो दोस्तों हमने जो है मोबाइल के अंदर बैटरी जो है इंस्टॉल कर ली है, हमने मोबाइल को ऑन भी कर लिया है। जैसा कि मोबाइल आपको ऑन कर दिखा देते हैं। ये चलाने में तो यार बहुत ही स्मूथ है। इसका जो डिस्प्ले है मैंने आपको पहले बताया कि 6.1 इंच इसका एचडी डिस्प्ले है। इसके बॉक्स के पीछे लिखा मिल जाता है वाटर ड्रॉप फुल स्क्रीन जो है इसमें इन्होंने दी हुई है। दोस्तों चलाने में तो बहुत ही मजा आ रहा है, स्मूथ इसका जो डिस्प्ले मैंने आपको पहले बताया। और बैग इसकी आप देख लें, बहुत ही यार कमाल की लाइट पर्पल में हमें ये मिला है। बहुत ही इसकी लुक इन्होंने आइटल वाले में पहले बताया कि बहुत ही यार इन्होंने कमाल की बनाई हुई है। बहुत ही ग्रेट मोबाइल है। इसकी 2 GB रैम और 32 GB रोम है, लेकिन फिर भी ये चलाने में बहुत मजा आ रहा है। बिल्कुल भी मतलब कि रुक नहीं रहा, अच्छे से हर अपनी चीज जो है सही तरह चल रही है इसकी। और जो है इसकी बैटरी की बात करें, मैंने आपको पहले बताया कि 3000 mAh की इसकी बैटरी है। यार बहुत ही कम कीमत में एयरटेल ने ये मोबाइल लॉन्च किया है। 12300 में 2 GB रैम और 32 GB रैम में, 12300 में 2 GB रैम 32 GB रैम एयरटेल वालों ने दी है। मैंने आपको पहले बताया कि यार एयरटेल ने बहुत ही कमाल कर दिया है। मुझे तो ये दोस्तों मोबाइल बहुत ही पसंद आया। आप अपनी राय कमेंट में जरूर दें कि आपको ये मोबाइल कैसा लगा। इतनी कम कीमत में यार ये मोबाइल 2 GB रैम और 32 GB मेमोरी में आपको मिल रहा है मार्केट से। ये मार्केट में अवेलेबल है। मैं आपको पहले बताया इसकी जो मार्केट प्राइस है 12300 जो है इसकी मार्केट प्राइस है जी। तो दोस्तों आपको ये मोबाइल कैसा लगा? इसका जो मॉडल है A48 इसका मॉडल है। इसकी जो मार्केट प्राइस मैंने आपको पहले बताई कि यार बहुत ही कम कीमत में 12300 में 2 GB रैम और 32 GB मेमोरी किसी कम ही ब्रांड ने बनाया है आईटेल के सिवा। और ये आपको कैसा लगा मैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको ये मोबाइल कैसा लगा, उसकी एक्सेसरीज आपको देख के कैसी लगी हैं। जी तो दोस्तों हमें बड़े कमेंट आ रहे हैं कि जो है 12 प्रो मैक्स की जो है अनबॉक्सिंग करें। जी तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि हमें जो फिलहाल जो है एंड्रॉइड जो है हमें स्पॉन्सर कर रहे हैं हमारे चैनल को। आईफोन वाले हमें स्पॉन्सर नहीं कर रहे। जैसे ही वो हमें स्पॉन्सर करेंगे तो हम आईफोन की भी आपके लिए जो है वीडियो लेके आएंगे। और एक और बात बताऊं कि अभी जो है 12 प्रो मैक्स जो है अभी बहुत ही पुराना हो गया, उसको 1 ईयर गुजर गए हैं। और आप हमें कमेंट में कह रहे हैं कि 12 प्रो मैक्स की जो है अनबॉक्सिंग करवाएं। आगे 13 यार मॉडल आ रहा है, आप कैसे लोग हो यार 12 प्रो कमेंट कर रहे हो। आप अपना कोई ध्यान से सोचेंगे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। आप सोचते ही और कमेंट कर देते हैं कि इसकी अनबॉक्सिंग करें इसकी अनबॉक्सिंग करें। मैंने आपको पहले बताया कि हम आपके लिए वो जरूर लेके आएंगे। हमें एप्पल वाले जो है आईफोन वाले स्पॉन्सर देंगे तो हम करेंगे। हमें फिलहाल एंड्रॉइड स्पॉन्सर कर रहा है। तो दोस्तों हमें यार जिस चीज का नहीं पता होता उसमें ना कमेंट किया करें, बैक में ना किया करें। और आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और इस वीडियो को लाइक कर दें और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ में बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा ताकि मैं न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। जी तो दोस्तों तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।